हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे वोगल्स अप्रोक्सीमेशन मेथड की। सेम हमें ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम गिवन होगी, डिमांड पता होगी, सप्लाई पता होगी। सबसे पहले हमें वही चीज करनी है, टोटल डिमांड एंड टोटल सप्लाई को चेक करना है। तो हमारे पास ये बैलेंस का केस है 21 इक्वल्स टू 21। तो हम इस मेथड को अब स्टार्ट करेंगे। तो इनिशियल बेसिक फिजिबल सोल्यूशन निकालने हैं हमें वोगल्स से। वोगल्स से हमें क्या करना है, हर एक रो और हर एक कॉलम की सबसे पहले पेनल्टीज फाइंड आउट करनी पड़ेगी। इस रो की पेनल्टी कैसे फाइंड आउट होगी? सबसे मिनिमम क्या है इसमें 2, देन सेकंड मिनिमम नंबर देखिए इसमें 3 है। तो सेकंड मिनिमम माइनस सबसे जो मिनिमम है 3 माइनस 2, इसकी पेनल्टीज क्या हो जाएगी 1। इस तरह से आप लाइन से अलग से इसको पेनल्टीज फाइंड आउट कीजिए, ठीक है। ऐसे लाइन मार के इसको हम पेनल्टी बोल देंगे। सेकंड रो की मिनिमम जो एलिमेंट है वो है 1, देन सेकंड मिनिमम वो भी 1 है। तो कैसे होगी पेनल्टीज इसकी? 1 माइनस 1 0। हमने पेनल्टीज फाइंड आउट करनी है। देन थर्ड रो की पेनल्टी कैसे निकलेगी? मिनिमम एलिमेंट क्या है 3, सेकंड मिनिमम क्या है 4, देन 4 माइनस 3, पेनल्टी क्या हो जाएगी 1। इस तरह से हमने पहले पेनल्टीज फाइंड आउट करनी है। तो इस कॉलम की कैसे पेनल्टी फाइंड होगी? मिनिमम क्या है 1, सेकंड मिनिमम क्या है 2, सो 2 माइनस 1, इस कॉलम की पेनल्टी क्या हो जाएगी 1। सिमिलरली इसकी क्या होगी पेनल्टी? मिनिमम क्या है 4, सेकंड मिनिमम 9, 9 माइनस 4, इस कॉलम की पेनल्टी क्या हो जाएगी? सेकंड कॉलम की 5। थर्ड कॉलम की पेनल्टी कैसे निकलेगी? मिनिमम क्या है 4, सेकंड मिनिमम 7, 7 माइनस 4 3 आ जाएगी इसकी। देन इसकी 2 मिनिमम है, सेकंड मिनिमम क्या है 3, 3 माइनस 2 1। लास्ट वाली कॉलम की हमारे पास मिनिमम क्या है 6, सेकंड मिनिमम 7, 7 माइनस। तो सबसे पहले एलोकेशन कहां से स्टार्ट करेंगे हम? जिस भी हमारे पास जो पेनल्टी आई, जो पेनल्टी सबसे मैक्सिमम होगी वहां से हमने एलोकेशन स्टार्ट करनी है। इज इट क्लियर? सो मैक्सिमम देखिए कौन सी है, वो रो में भी हो सकती है कॉलम में भी। तो 6 है, तो इस रो की हमारे पास क्या है पेनल्टी सबसे ज्यादा। तो यहां से हम एलोकेशन स्टार्ट करेंगे। तो कहां से करेंगे? जो मिनिमम होगा उस रो का, ठीक है। तो 1 मिनिमम है। कॉरस्पॉन्डिंग डिमांड चेक कीजिए एंड सप्लाई चेक कीजिए। तो कितनी हो सकती है यहाँ पे हमारे पास? जो डिमांड है पूरी फुलफिल हो सकती है, ठीक है। ये 0 हो जाएगा एंड इसने अपने 6 दे दिए, तो इसको बैलेंस 2 रह गया। तो हमने पता है हमें जो 0 हो जाता है उसको हम कैंसिल कर देते थे, ठीक है। तो नेक्स्ट में ये पेनल्टी फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है। अब इसको थोड़ी देर के लिए आप भूल जाइए। जहां जो कट हो गए हैं उसको अब हम कंसीडर नहीं करेंगे। तो जो मैट्रिक्स रहा, अब हर एक की वैसी ही पेनल्टीज फाइंड आउट कीजिए। तो इस कॉलम की कैसे रहेगी? सेम ही रहेगी। मिनिमम 1 है, सेकंड मिनिमम 2, 2 माइनस 1, ठीक है। इसमें भी 5 ही रहेगी, देन 3, ये सेम ही रहेंगी। तो रो में चेक करते हैं क्या चेंज हुआ कुछ, इसको भूल जाइए। मिनिमम 2, सेकंड मिनिमम 3, तो पेनल्टी 3 माइनस 1, 3 माइनस 2 1 ही रहेगी, ठीक है। देन मिनिमम 1 है, 2 2 माइनस 1, पेनल्टी यही। मिनिमम 3, नेक्स्ट मिनिमम 4, 4 माइनस 1, 3 1। तो इस तरह से हमने पेनल्टीज फाइंड आउट कर ली। तो मैक्सिमम पेनल्टीज देखिए, अब ये है इसकी सेकंड कॉलम की 5। तो सेकंड कॉलम को हम एलोकेट करेंगे। तो मिनिमम कौन से इसमें, वहां से एलोकेशन स्टार्ट करनी है। 4 मिनिमम है, तो इसके कोरस्पॉन्डिंग डिमांड चेक कीजिए एंड सप्लाई चेक कीजिए। तो कितना मैक्सिमम हम इसको एलोकेट कर सकते हैं? 2, क्योंकि सप्लाई क्या है 2। बेशक डिमांड उसकी 3 है, लेकिन सप्लाई जो हो सकती है वो 2 ही कर सकता है ये। तो ये हो जाएगा 0, ये हो जाएगा, इसके पास 2 आ गए, तो इसकी डिमांड अभी 1 बाकी है, ठीक है। तो जो 0 हो जाता है उसको हम कट कर देंगे। नेक्स्ट में इसकी भी पेनल्टी फाइंड आउट करने की कोई जरूरत नहीं है। तो जो कट हो गए हैं उसको भूल जाइए। इज इट क्लियर? जो रह गए हैं हर एक कॉलम और हर एक रो की पेनल्टी फाइंड आउट कीजिए। तो इस कॉलम की क्या होगी? 2 ही तो है सिर्फ, 3 एंड 2, 3 माइनस 2 1, ठीक है। इस कॉलम की अब 2 ही तो रह गए, 11 माइनस 9 2। तो इस तरह से हमने काम करना है वह में। 10 माइनस 4 6, क्योंकि 2 ही रह गए। 5, इसको निकालने की जरूरत नहीं है, ठीक है। देन इसमें हमारे पास फर्स्ट रो में मिनिमम क्या है 2, सेकंड मिनिमम क्या है 3, 3 माइनस 2 1, ठीक है। इसको निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये कट चुका है। देन थर्ड रो में कटे हुए को नहीं देखना है, बस
3 है मिनिमम, सेकंड मिनिमम क्या है 4, 4 माइनस 3 हमारे पास क्या हो जाएगा 1। तो इस तरह से हमने फाइंड आउट कर ली पेनल्टीज। तो कौन सी मिनिमम मैक्सिमम पेनल्टी आ रही है, मैक्सिमम चेक करनी है हमें, 6 आ रही है इस रो की, इस कॉलम की। सो जो मिनिमम नंबर होगा उसकी डिमांड एंड सप्लाई चेक कीजिए। तो 4 के कॉरस्पॉन्डिंग डिमांड क्या है 4, सप्लाई क्या है 9, तो मैक्सिमम डिमांड कितनी फुलफिल हो सकती है इसकी 4 की 4। तो इसके पास क्या रह गया 5, जो हो जाता है 0 उसको हम कर देंगे कट। तो इसकी पेनल्टी फाइंड आउट करने की अब जरूरत नहीं है। तो जो कट हो गए हैं उसको भूल जाइए, ठीक है। अब इस कॉलम की फाइंड आउट कीजिए, क्या आएगी 3 माइनस 2 1, दो ही नंबर है, कटे हुए को हमने नहीं देखना है। 11 माइनस 9 2, ये हमारा हो चुका है, इसको नहीं निकालेंगे पेनल्टी को। देन 3 और 8 ही तो बचे हैं, तो 5 ही आ जाएगी, ये कैंसिल है। नेक्स्ट में जो कटे हुए हैं नहीं देखना है, इस रो की पेनल्टी फाइंड आउट कीजिए। मिनिमम क्या है 2, सेकंड मिनिमम क्या है 3, 3 माइनस 2 1, इसको नहीं फाइंड आउट करना है। मिनिमम क्या है 3, सेकंड मिनिमम क्या है 8, 8 माइनस 3 5। तो अब हम हमारे पास मैक्सिमम पेनल्टी चेक कीजिए कौन सी है। तो हमारे पास क्या हो गया टाई। तो टाई में हमने क्या करना है, हमेशा कोशिश कीजिए इन जो टाइज हुए हैं उनमें से हमें कोई मिनिमम ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट मिल जाए। तो इस कॉलम में देखिए चेक कीजिए कौन सी है मिनिमम, 2 बचे हैं 3 एंड 8, ठीक है। ये भी टाई है, इसमें भी चेक कीजिए हमारे पास, इसमें भी 3 है। तो जो मिनिमम होगा उसको हम एलोकेट करेंगे, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो मिनिमम होगी वहां से एलोकेशन करेंगे। अब इसमें भी 3 आ गई मिनिमम, इसमें भी 3 आ गई। अब यहां पे भी जब टाई हो जाए तो क्या करना है हमें, मैक्सिमम एलोकेशन कितनी हो सकती है उस जो टाई हुए उन नंबर्स में चेक कीजिए कितनी हो सकती है 3। इसमें कितनी हो सकती, इसकी डिमांड एंड सप्लाई पहले चेक कीजिए, 3 है एंड सप्लाई क्या है 5, मैक्सिमम 3 हो सकती है इसमें। इसकी चेक कीजिए आप, डिमांड क्या है 5, सप्लाई क्या है 4, तो मैक्सिमम इसमें 4 हो सकती है, इसमें 3 हो सकती है, इसमें 4 हो सकती है। तो जहां पे मैक्सिमम हो सकती है उसमें हम एलोकेट करेंगे। अगर सपोज एलोकेशन भी सेम आ जाती, ठीक है, तो आपकी चॉइस है, दोनों में से आप किसी को भी एलोकेट कर सकते थे। अब क्या है, इसमें 3 हो सकती है मैक्सिमम एलोकेशन, इसमें 4, तो हम इसको करेंगे। इज इट क्लियर। तो इसके पास क्या रहेगा 0, इसके पास अभी डिमांड क्या है 1 पड़ी है, तो जो 0 हो गया उसको हम कर देंगे कट। इसकी अब हम पेनल्टी फाइंड आउट नहीं करेंगे, ठीक है। ये हमारे पास दोनों रोज कट हो गई हैं, भूल जाइए। ये कॉलम्स भी कट हो गए हैं, भूल जाइए। अब हमारे पास ये रह गया है। अब क्या इस कॉलम की हम पेनल्टी फाइंड आउट कर सकते हैं, नहीं, क्योंकि हमारे पास सिर्फ यही एलिमेंट बचा है। दोनों ये कट हो चुकी है रोज, इसकी कर सकते हैं, नहीं, कट हो चुके हैं। देन इसकी फाइंड आउट कर सकते हैं, नहीं। तो कॉलम की तो हम कोई भी पेनल्टीज फाइंड आउट नहीं कर सकते। ये चीज क्लियर है, क्योंकि पेनल्टीज हमेशा 2 एलिमेंट्स को लेकर ही फाइंड आउट कर सकते हैं, सेकंड मिनिमम माइनस फर्स्ट मिनिमम। इसकी हम पहले से ही फाइंड आउट कर चुके हैं। तो जो ये रो बची, बस यही रो बच गई है, तो इसकी पेनल्टी वही 5। तो इस रो में हम क्या करेंगे, अब लीस्ट कॉस्ट मेथड अप्लाई कर देंगे, क्योंकि बाकी इस कॉलम की तो हम नहीं कर सकते पेनल्टी, तो यही हमारे पास रह गया कॉलम। सो जो मिनिमम होगा वहां से हमने एलोकेशन स्टार्ट कर दिया है, जैसे लीस्ट कॉस्ट में करते थे। जो मिनिमम क्या है 3, डिमांड एंड सप्लाई चेक कीजिए, 3 एलोकेशन इसको हो जाएगी, डिमांड 5 इसने 3 दे दी, तो 2 बच गया, 0 वाला हम कट कर देते थे। अब मिनिमम क्या है इस रो में 8, तो इसकी डिमांड चेक कीजिए 1, सप्लाई क्या है 2, तो 1 इसकी क्या है फुलफिल हो जाएगी डिमांड, इसमें रह गया 1 इसको, अब जो रह गया उसकी डिमांड भी 1 है, सप्लाई भी 1 है। तो इस तरह से हमने फाइंड आउट करना है। तो जो हमारा टोटल ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट होगा वोगल्स अप्रोक्सीमेशन मेथड से, वो क्या होगी 3 into 4 प्लस 4 into 2 प्लस 3 into 3 प्लस 9 into 1 प्लस 4 into 4 प्लस 8 into 1, ये हमने पढ़ा हुआ है। तो क्या आ जाएगी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इस तरह से 68 आ गई। तो अब हम इस मेथड से इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं वह मेथड से इनिशियल बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन। तो हमारा क्या है, ये जरूरी नहीं है हमारे पास ये हमारा ऑप्टिमल हो, ये जरूरी नहीं है, नियर ऑप्टिमल हो सकता है। तो बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन ऑप्टिमल नहीं होता है, ठीक है। तो आप अब बताइए क्या इस मेथड से आपके जो प्रॉब्लम्स है सॉल्व हो रहे हैं। तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।